फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब। आज मैं एक ऐसी बीमारी के बारे में बताने वाली हूँ जो कि सब व्यक्तियों में पाई जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने शहद ले लिया है और गोल मरीच ले लिया है। आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसी कौन सी बीमारी है जो शहद और गोल मरीच से ठीक होती है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल खांसी की बीमारी सभी व्यक्तियों में पाई जाती है। बहुत लोग इसका दवाई भी उपयोग करते हैं, कोई टैबलेट खाते हैं तो कोई कफ सिरप पीते हैं। तो आज मैं एक ऐसी बीमारी के बारे में बता रही हूँ गाइस। ये खांसी की बीमारी अधिक से अधिक व्यक्तियों में पाई जाती है, चाहे वो बूढ़े हो, जवान हो या फिर बच्चे हो। बहुत लोग इस खांसी की बीमारी से बहुत परेशान होते हैं। एक रामबाण उपाय आज मैं लेकर के आई हूँ। आप लोग एक बार बस 2 दिन इसे ट्राई कीजिए। 1 से 2 दिन के अंदर आपका झटपट खांसी गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो फटाफट लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें गाइस। तो आप देख सकते हैं मैंने गैस को ऑन कर दिया है। इस पर अगर आपके पास तावा हो, पैन हो, आप तावा पैन कुछ भी हो आप चढ़ा सकते हैं। और बस 4 से 5 गोल मरीच ले ले और आप तावा में डाल करके इसे अच्छे तरीके से 10 सेकंड के लिए बस गरम कर ले। इसे अच्छे तरीके से भून लें। ज़्यादा देर इसे भूनना नहीं है। गैस का फ्लेम बस मीडियम होना चाहिए। अगर आप इस खांसी की बीमारी से बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं तो आप 2 से 3 चम्मच गोल मरीच अच्छे तरीके से बस 10 सेकंड के लिए आपको भून लेना है। उसके बाद इसे अच्छे तरीके से कूटनी होता है ना, जो जिसमें कूटते हैं, तो उससे अच्छे तरीके से इसे सारे गोल मरीच को कूट करके एक डब्बे में रख देना। अगर आपको खांसी की बीमारी की शिकायत अगर आपको ज़्यादा है तो आप ये काम कर सकते हैं। बट अगर आपको फटाफट एकदम 2 दिन में झटपट आपको खांसी ठीक करनी है तो बस 5 से 6 गोल मरीच लें, उसे 10 मिनट भून लें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 10 मिनट हमारी हो चुकी है। तो मैंने सारे गोल मरीच को भून लिया है। उसके बाद मैं एक चम्मच में सारे गोल मरीच को निकाल देती हूँ। यकीन मानिए गाइज, आज जो मैं ये बता रही हूँ घरेलू नुस्खा, ये इतनी ज़्यादा आरामदायक होती है, इतनी ज़्यादा कि आपकी ये जो कफ सिरप या फिर और टैबलेट्स जो भी होती है वो सबसे जितनी नहीं जाएगी। ये फटाफट आपकी 1 से 2 दिन के अंदर चली जाएगी। और 1 दिन में बस आपको शाम के टाइम में इसका प्रयोग करना है। आप सुबह में भी कर सकते हैं, लेकिन आपको 1 दिन में एक ही बार इसका उपयोग करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया 6 से 7 मैंने गोल मरीच अच्छे तरीके से गर्म कर लिया था। उसे मैंने एक कूटनी में डाल करके अच्छे तरीके से कूट लिया है। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से इसे कूट लिया है। तो अब मैं इसे एक चम्मच में डाल देती हूँ। और मैंने शहद ले लिया है, जिसे हनी और मध भी कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं आप कोई भी ब्रांड का शहद ले सकते हैं, बस शहद होना चाहिए। शहद ले लेने के बाद आपको इस चम्मच में डाल देना है और मात्र आपको 2 दिन बस 1 चम्मच के करीब बस 1 चम्मच में शहद डाल देना है और गोल मरीच को गरम करके कूट करके आपको ले लेना है। बस आपको 1 से 2 दिन आपको इसे ट्राई करने के बाद आपका ये खांसी झटपट एकदम गायब हो जाएगा। मतलब कहते हैं ना, छूमंतर हो जाएगा। चाहे अगर किसी को बहुत ज़्यादा कफ जमता हो या फिर कितनों किसी को खांसी हो, ये खांसी की रामबाण उपाय है। तो आप देख सकते हैं मैंने 1 चम्मच ले लिया है, जिसमें मैंने शहद और गोल मरीच को कूट करके डाल दिया है। बस आप 1 चम्मच 1 दिन में आप इसका सेवन करें, आपकी खांसी यूं गायब हो जाएगी। खांसी कोई भी प्रकार की होती है या अगर आपके शरीर में कफ जम जाए तो आप इसका सेवन हर एक दिन करें। आपकी ये कफ ऑटोमेटिकली शरीर से निकल जाएगी, आपकी इसकी भी शिकायत खत्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये रामबाण घरेलू उपाय खांसी की कैसी लगी, आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। और फटाफट इस को ट्राई कीजिए। अगर आपको खांसी है तो मैं आपको गारंटी देती हूँ आपका खांसी बस 1 से 2 दिन के अंदर आपका झटपट गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल को। और कमेंट करके बताएं आपको ये रामबाण घरेलू उपाय कैसा लगा। फ्रेंड्स, मैं ऐसी बहुत सारी घरेलू उपाय की वीडियो भी डाली हूँ इस चैनल पे। तो आप फटाफट जाइए। अगर आपको बीपी लो की समस्या हो या फिर अगर आपको कोई चीनी की समस्या हो, कुछ भी हो, आप
की सारी वीडियो इसमें उपलब्ध है। आप चैनल पे जाएं और इसमें बीपी लो, ब्लड प्रेशर या फिर आपको चीनी की प्रॉब्लम हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, मैंने हर एक चीज़ का घरेलू नुस्खा डाल करके रखा है। आप उसे ट्राई करें, आप दवाइयाँ भूल जाएंगे खाना और दवाइयों की लत भी हट जाएगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, आपको बस 2 दिन आप इसका सेवन करें, गोल मरीच और शहद का आपका यूं गायब हो जाएगी खांसी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।